बट ये लोग जैकेट खरीद रहे इतनी मोटी मोटी, इतनी तो कक्कर नहीं पहरे कोई। अरे मजनू भाई की पेंटिंग का वो मिल गया, घोड़ा मिल गया, कोकोनट रोटी वंडरफुल। कल के ब्लॉग में आपने देखा हम लोग सिगेरिया से नुवारे एलिया के लिए निकल गए थे। श्रीलंका रोड ट्रिप के इस एपिसोड में हम लोग आज सबसे पहले स्टार्ट करने वाले हैं चाय के बगान से, टी प्लांटेशन से। देखेंगे श्रीलंकन टी कैसे बनती है, अलग अलग वेराइटीज, ब्लैक टी, वाइट टी, ग्रीन टी, बहुत ब्यूटी ब्यूटीफुल व्यूज देखेंगे, होटल में चेक इन करेंगे और यहाँ का फेमस ग्रेगरी लेक देखेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं श्रीलंकन रोड ट्रिप का ये एपिसोड। दिलमा, ओके ओके, देयर टी फैक्ट्री एंड टी गार्डन। टी गार्डन, या दे एक्सप्लेन हाउ टू मैन्युफैक्चर टी, राइट? ओके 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 ओके। सिल्वर के ऊपर गोल्डन भी है? नहीं नहीं, मोस्ट प्रीमियम इज द सिल्वर टिप। नीडल, ओके, पकड़ रहे हैं। ये फ्रॉम इंडिया? कहाँ से? बॉम्बे। कहाँ से? वाटरटन बॉम्बे, बट अभी यूएई में बेस्ड है। ओके, आप बताइए। नाइस टू मीट यू। लाइकवाइज। आवर टी फैक्ट्री नेम इज नम्रो। दिस टी फैक्ट्री स्टार्टेड बाय द स्कॉटिश। इट इज इन श्रीलंका द बिगेस्ट टी फैक्ट्री, ऑलमोस्ट 187 ईयर्स ओल्ड। द ग्रीन टी वी मैन्युफैक्चरिंग फ्रॉम द डिफरेंट फैक्ट्री। द व्हाइट टी वी ड्राई विद द सन ऑलमोस्ट 3 वीक्स। 3 वीक्स। The white tea, it is in Sri Lanka very expensive tea. It's good for the blood circulation, blood cleaning, stomach cleaning. Black tea, just have a good cup of tea, only for the tasting. We have the plantation, 1200 acres, the tea plantation. They have a tea pickers, 600 ladies, 400 men. The each lady per day picking 20 kilo. The 600 ladies, they're going to be picking more than 10,000 kilograms of the green leaves. They are bringing tea plantation to tea factory. This is we call the stage number one. The drying process, it will be taking around 14 hours. The 10,000 kilograms of the green leaves, then after drying we make 5,000 kilo. That's meaning half of the weight. Drying is done here in normal. मुझे लग रहा है ये वो है टाटा टी वर्सेस वो माताज बाग बकरी, दोनों एक ही है। They have a silver color, the big machine. That machine we call the tea leaves are crushing. Crushing, okay. After dry leaves, second stage they do the crushing. Third stage they do the filtration. The filtration on the same side, it's like a 5 different types of the butter tea. 5 different tastes. Strong, medium, medium strong, light, very light. Then after filtration, the tea powder it's coming to these two tables. That's we are calling oxidation process. The oxidation process only for the black tea, 3 hours. 3 hours. Only the black tea oxidation, the green tea or white tea doesn't, we don't do the oxidation. We change the color. Changing of the color, the tea. Why is it needed? Why is it needed? Tea leaves are still green color. Okay. After oxidation, become is brown color tea. Make them black tea. No, green to brown. Green to brown. Yes. Okay. And what is happening over there? Filtration. Only 20 minutes. We don't use electricity or gas. We just use the firewood. Just the wood fire. The tea leaf is still green color. When we do the oxidation, become is brown color. When we do the drying, become is black color. But this all process takes just one day. Every day we manufacturing more than 2 tons of the black tea. The 80% we export to auction in Colombo. So do you sell in different brands or just we export to the auction in Colombo? So they make different brands. Okay, sir, ma'am.
This is the white tea varieties. One is golden, one is silver tips, one is white needle. The white needle very light, the silver medium, the golden tip stronger. This is we call the green tea. Green tea we have just one type. The green tea it's good for diabetic person, cholesterol person. Rest of the tea is all black tea. If you like to find the fine particles, become is very strong. हाँ जी चलो अपनी प्रॉपर्टी पे आ गए हम लोग क्रिक बैंक में या ओके ओके हम लोग आ गए अपनी प्रॉपर्टी में। श्रीलंका के लोगों को ना यहाँ पे ज़्यादा सर्दी मिलती नहीं है। सो नुवारा एलिया इज़ द प्लेस दैट प्लेस जहाँ पे सर्दियों पहले पेपर वेक कर लेते ना आजा। ओके फाइन बाय द टाइम कैन यू गेट द लगेज आउट ओके। एंड अब हम लोग जा रहे हैं ग्रेगरी लेक पिज़्ज़ा खाने पिज़्ज़ा हट। हम लोगों ने पीछे पिज़्ज़ा हट खाया था कोलंबो में इट वाज वेरी गुड। तो मोस्ट प्रोबेबली विल जस्ट हैव एन अनियन पिज़्ज़ा। जब तक वापस आएंगे तब तक हो जाएगी रात सनसेट हो ही गया है तो इसको सुबह व्यू इन्जॉय करेंगे अच्छे से एंड देन विल गो डाउन। अच्छा ठीक है चल फिर चलते हैं। सनसेट तो हो ही गया वैसे। हाँ ठीक है वो ये तो बिल्कुल शिमला वाली फीलिंग दे रहा है ना। बिल्कुल ही शिमला मनाली टाइप। ये कल सुबह बड़ा अच्छा लगेगा देखने में। मोर देन शिमला इट्स लाइक मनाली। अगर इनकी लाइटें वाइटें चलेगी तो अच्छा लगेगा। यार पता है इनके बाहर ना बारबेक्यू टेबल भी पड़ी है पर अब इनका शेफ की तबीयत खराब है वरना उसको कहती है हम स्टिक्स दे हम पनीर टिक्का सेक के खाते हैं। I think first we go Gregory Lake. We just see the lake before sunset, and then we have pizza. Who selected this stay? Madam. Madam has a good choice. Madam has good choice. Good. Yeah, that's why Madam marry me. ये लोगों को ये तो प्योर मुंबई नहीं ये तो मुंबई से तो चलो फिर एडवांस है थोड़ा बट ये लोग जैकेट खरीद रहे इतनी मोटी मोटी इतनी तो कक्कर नहीं पह रहे कोई थोड़ी तो सर्दी है। यहाँ पे पता कैसा लग रहा है वो जैसे हम लोग वहाँ गए थे ना श्रीनगर वहाँ पे वो बेच रहे थे ईयर मफ्स और वो सब इनके लिए श्रीलंका वालों के लिए यही सर्दी है ना वो फिर लाइक ठंडा ठंडा भैया ने बताया तो यहाँ पे 35 डिग्री रहता है तब। हेलो माय फ्रेंड प्लीज डोंट किक मी। हेलो माय फ्रेंड अरे मजनू भाई की पेंटिंग का वो मिल गया घोड़ा मिल गया। अरे मजनू भाई की पेंटिंग का वो मिल गया घोड़ा मिल गया। कॉफी हाउ मच 150 वन कॉफी माइलो नेस्कैफे ग्रेगरी लेक। अगर आप नुवारा एला आओ तो भाई सबसे पहली तो आपको एक चीज करनी चाहिए कि कुछ जैकेट जुकेट लानी चाहिए। दूसरी चीज आपको प्रॉपर्टी कोई अच्छी सी बुक करनी चाहिए
और उसमें आप गड़बड़ कर ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ की सारी प्रॉपर्टीज एक जैसी ही हैं, सब जो हैं कोठियाँ ही हैं, किसी कोठी में 6 घर हैं, किसी कोठी में 4 घर हैं, किसी कोठी में 8 घर हैं, मतलब अच्छे ही होंगे, व्यूज़ अच्छे हैं। और तीसरी चीज़ आपको ऐसी करनी चाहिए कि अगर आपका घूमने का मन हो तो आप ग्रेगरी लेक आके घूमो। और चौथी चीज़ जो आपको करनी है कि आपको 80% ऑफ द टाइम अपना प्रॉपर्टी में बिताना है क्योंकि व्यूज़ इज़ इम्पॉर्टेंट। यहाँ पे ना सनसेट नहीं हो रहे, बादलों के पीछे बस जा रहा है। ठंड लग रही है, भूख। अच्छा भूख, तो चलना फिर वहाँ खाना खाते। कब से तो कह यार, वैसे हम लोग तो आए सिगेरिया से नुवारा एलिया, वरना बहुत लोग कैंडी से भी आते हैं। व्यूज आर वेरी ब्यूटीफुल, मजेदार। जो ये नुवारा एलिया का रास्ता है, हाँ मतलब हम लोग भी कैंडी से हैं, बट कैंडी इज अ सिटी प्लेन, नुवारा एलिया इज प्रॉपर हिल स्टेशन। तो वो एकदम जिगजैग वाले रास्ते आते जाते देखते हुए मज़ा आता है। जैकेट लेके आया था नुवारा एलिया के लिए, फिर मैं भूल ही गया कि वो आज हम लोग वहाँ जा रहे हैं। कल जैकेट हाथ में लेके घूम रहे थे। यहाँ पे थोड़ी ठंड है, मतलब जैसे कहते हैं ना हवा ठंडी है, थोड़ा सा वो एलिवेशन है ना, तो ठंडी है। तो हम लोग अब एक जगह पे ऐसे बैठ गए और दिस इज़ वी आर टिपिकली डूइंग दैट वो थिंग जिसे कहते हैं ना लैंडस्केप वॉचिंग, लैंडस्केप गेजिंग। इतना ब्यूटीफुल लैंडस्केप है ना ये, मतलब मेरे को ना ये कहीं से भी देख के लग नहीं रहा है कि ये श्रीलंका है। मुझे ऐसे ना यूरोपियन वाली फीलिंग आ रही है बड़ी। चलो गाइस, ये हो गया हमारा ग्रेगरी लेक मील। हमने लिए कोकोनट रोटी, समोसा, मैगी टाइप की समथिंग, कॉफ़ी एंड स्पाइसी चटनी। व्हाट अ व्यू, व्हाट अ व्यू। ओ देखा, हो गया तेरा सनसेट, प्रॉपर सनसेट हो गया। डेफिनेटली स्पेंडिंग 6 बजे एट प्रॉपर्टी, हमारी प्रॉपर्टी पे भी एक व्यू पॉइंट है। ये अच्छी लग रही है, मीठी कॉफ़ी ना, वो नेस्कैफे जैसे, वो वैष्णो देवी में अच्छी नहीं लग रही थी। ओ ये तो वो है जो हम लोग ना बचपन में वहाँ जाते थे, जैसे चंडीगढ़ जाते थे ना तो ओएसिस पे रुकते थे, रोडवेज पे मिलती है ना, रोडवेज की कैंटीन में नेस्कैफे की मशीन से हर जगह मिलती है 15 रुपए की। अरे यार कितनी टेस्टी है, मैं और पापा पीते थे, इवन अभी भी मैं और पापा ओएसिस जब रुकते हैं तो पीते हैं नेस्कैफे की। आई थिंक ऐसे वेदर में तो अच्छी लग रही है, अच्छी लगती है। चल समोसा देखते हैं अंदर क्या है। खोलिए समोसा, समोसे के अंदर आलू बोल रहे थे वो है, आलू और वेजी, क्रिस्पी है समोसा, बनना है वो वाली शीट्स हैं सिंगल ही डैंडे वेजी है ना। हाँ समोसा वेज, एक्सक्यूज मी, हाँ वो वाली बोलिए, वो आगे पास करो। अरे यार वो हिल नहीं रही वहाँ से ना, वो जब वो रही इतना नहीं हिल रही, पहले वो डूब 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 कर रहे थे वहाँ पर। कोकोनट रोटी एंड चटनी इज बढ़िया, पता कैसी लग रही है, नमक मिर्च वाली परांठी और चटनी, चटनी इनकी खतरनाक है, दिल खुश चटनी है, दिल खुश। कोकोनट रोटी एंड चटनी इज गुड, समोसे से भी बढ़िया है, इसलिए कहते हैं लोकल फूड ट्राई करना चाहिए। समोसा लोकल ही है। कोकोनट रोटी वंडरफुल, इंस्टेंट नूडल इसे कहते हैं, ब्रांड जिसे कहते हैं, मतलब ब्रांड की सुप्रीमेसी। अगर आप इंस्टेंट नूडल को मैगी बोलने लग जाओ, टूथपेस्ट को कोलगेट बोलने लग जाओ, तो मतलब उस ब्रांड ने मतलब कुछ कर दिखाया है। अच्छी है जो भी नूडल्स थे, स्पाइसी नूडल्स बोलने लग जाओ। अच्छे वेजिटेरियन फूड ब्लॉग को वेजी पाजी बोलने लग जाओ। पता कितने रीजनेबल खाना मिला ये, हमने 620 रुपीज़ में एक मैगी, एक समोसा, एक कोकोनट रोटी और एक कॉफ़ी पी ली, विच इज़ रफली 200 रुपये इंडिया के। और इतना प्यारा व्यू लग रहा है अभी। तो यार पिज्ज़ा हट की गार्लिक ब्रेड देखेंगे ना कैसा है, बहुत अच्छी बनाई थी। अब ये कोलंबो वाले की तो अच्छी थी, अब पता नहीं नुवारा एलिया वाला कैसा बनाएगा, तो देखेंगे। ठंड लग रही है। कैसे लोग हैं यार, जैकेट लेके आए हैं पूरी ट्रिप में, सिर्फ यही के लिए जैकेट लेके आए हैं और जैकेट नहीं लेके। या एक्चुअली क्या हुआ मैं बताता हूँ आपको, हमारे रूम में ना, हमारा जो रूम अलॉट हुआ था ना उसका बाथटब आपने देखा ही, मैंने बोला भाई साहब इसमें फिट कैसे आएंगे। तो एक और रूम था, वो उनका सबसे बेस्ट रूम था, उसमें ना पानी हल्का टिप टिप गिर रहा था, मैंने बोला आप मेरे को ये दे दो,
हाँ मतलब वो थोड़ा बाहर में, क्योंकि वो ना बिल्कुल स्वीट टाइप सा रूम था, तो मैंने बोला आप ये रूम दे दो, तो वो उसने बोला रेडी नहीं है, एक घंटा लगेगा। मैंने बोला हम लेक देख के आते हैं, आप रेडी करो, और वो एकदम इतना फटाफट हो गया ना सब कुछ कि भूल ही गए। और जैकेट क्या है कि पहले हम हाथ में रख के चल रहे थे, वहाँ इतनी गर्मी थी इस एरिया में, अब हम लोग अपनी गाड़ी में कंफर्टेबल हो गए ना। अब तो रात भी, लाइट भी जल गई, बड़ा सुंदर लग रहा है यार लाइट जलने के बाद। नुवारा एलिया, वाह यार, हाँ रात की अलग वाइब है। अभी पहाड़ों पे अभी सबकी नहीं जली है, और भी जल रही है। बड़ी मेरे को लग रहा है इतनी लाइट ही जलेगी यहाँ पे, ज्यादा बसावट नहीं है। एक्चुअली मनाली वनाली सुंदर इसलिए ज्यादा, 6:30 6:30 का डॉट, 6:00 का पूरे 6:00 चढ़ गया। समुद्र किनारे सर्दी थी, अब नहीं है। समुद्र नहीं, लेक को क्या बोलते हैं, झील। वी बाय नमकीन फ्रॉम हियर फॉर नाइट, स्मॉल पैकेट, हाउ मच, 100 एंड दिस बिग पैकेट 200 लेक इज झील ओनली, झील ओनली, सी मैं सही बोल रहा था। दिस गार्लिक मिक्स, दिस पकौड़े, आई टेक वन, कल खाया था ना, बोरिंग था, वो वाला खाया था हमने, बड़े वाला वो खाया था। हाँ तो सेम ही तो है, ये खाया था। दिस एंड दिस सेम, नो डिफरेंट, बेटर, डिफरेंट, ये मुरुकु नहीं। वो कैसे देख रहा है तू, कैसे देख रहा है टॉमी बॉय, हेलो, यू वांट टू ईट समथिंग, फूड, गुड फूड यू वांट, यू वांट टू ईट गुड फूड, गुड फूड, गुड फूड। लैंड रोवर बढ़िया लगती है, ओल्ड स्कूल जी वैगन स्टाइल लैंड रोवर, नाइस, अच्छा था ये मार्केट। अब ओह अरे भैया भी अच्छा है, अच्छे अच्छे सजेशन दे, हाँ और कैबी इज गुड, जेन जी वर्ड, आज तक हम लोग, कल से हम लोग उनको भैया बोल सकते हैं, क्योंकि आज भी हमने जेन जी कपड़े पहने हुए, कल अगर जेन जी कपड़े पहने होंगे तो कल फिर से हम लोग कैबी बोल सकते हैं।